Hello friends, in today's class we will discuss about class 9 chapter number 1 matters in our surrounding. Matter. Now what is matter? Everything in this universe is made up of material called matter. The air, food, stone, clouds, stars, planets, and even drop of water. Everything is made up of matter. Find that anything which has mass and occupies space is called matter. Now we will talk about the physical nature of matter. अब तक हमने देखा कि matter क्या है. अब हम बात करेंगे about matter क्या है और कैसे बनता है. That is physical nature of matter. Matter, it is made up of tiny particles. Is the matter continuous or particulate? Matter क्या continuous है या particle से बना है? ये समझने के लिए हम एक activity study करेंगे. हमें पहले 100 ml करना है, उसको half fill करना है with the water, फिर water का level mark करना है, फिर हम थोड़ा सा salt या sugar लेंगे, with help of glass rod, sugar और salt को पानी में mix करेंगे. Do we observe any change in water level? No. When we dissolve salt in water, the particle of salt get into the space between particle of water. हम जब भी salt को पानी में घोलेंगे, dissolve करेंगे, तब क्या होगा? Salt molecule जो होंगे, वो पानी के molecule के बीच में जो gap होगा, उस वहाँ पे जाके settle हो जाएंगे. तो ultimately water level rise नहीं होगा. इससे क्या proof होता है कि हर एक metal बहुत सारे छोटे-छोटे tiny particle से बनता है, जो दूसरे मैटर के बीच में यानी कि पानी के बीच में जाके सेटल हो जाता है. सो हियर वी विल स्टडी सर्टेन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पार्टिकल्स ऑफ मैटर. मैटर के पार्टिकल्स कैसे हैं, उनकी कौन सी कैरेक्टरिस्टिक है, उसके बारे में स्टडी करना है. फर्स्ट ऑफ ऑल दे हैव इंट्रा मोलिकुलर स्पेस. मैटर के पार्टिकल के बीच में गैप होती है, स्पेस होती है. टू, they are in a state of continuous motion. 3. They have a tendency to diffuse. 4. They have intracellular force of attraction. Number 1. हर एक मैटर के पार्टिकल के बीच में थोड़ी सी स्पेस होती है, इंट्रामोलेक्युलर गैप होती है, ठीक है. 2. They are in state of continuous motion. अब मैटर के पार्टिकल्स जो है वो कंटिन्यूअसली मूवमेंट दिखाएंगे, क्योंकि मूवमेंट की वजह से उनके पास काइनेटिक एनर्जी होगी. काइनेटिक एनर्जी क्या है? द एनर्जी ड्यू टू मोशन, उसे काइनेटिक एनर्जी बोलेंगे. अगर हम टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो पार्टिकल की काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी और पार्टिकल ज़्यादा फास्टर मूव करेंगे. थर्ड, पार्टिकल हैव टेंडेंसी टू डिफ्यूज. मैटर के अंदर जो पार्टिकल है वो डिफ्यूज होने की टेंडेंसी रखते हैं. दे विल इंटरमिक्स विथ अदर टाइप ऑफ पार्टिकल ऑन देयर ओन बाय गेटिंग इनटू द स्पेस बिटवीन पार्टिकल्स. एक मैटर के पार्टिकल दूसरे मैटर के पार्टिकल के बीच मिक्स हो सकते हैं. जैसे हमने आगे एक्टिविटी में देखा कि सॉल्ट के पार्टिकल जो है वो पानी के पार्टिकल के बीच मिक्स हो सकते हैं, डिफ्यूज हो सकते हैं. नंबर 4, पार्टिकल्स ऑफ मैटर अट्रैक्ट ईच अदर. मैटर के जो पार्टिकल्स है वो आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, और जो फोर्स होगा जो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेगा वो फोर्स इज नोन एज इंट्रामोलेक्युलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन विच कीप पार्टिकल्स टुगेदर. सो दिस आर द 4 कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पार्टिकल्स ऑफ मैटर. नाउ वी विल डिस्कस अबाउट डिफरेंट स्टेट ऑफ मैटर. Matter lies in 3 states, solid, liquid and gases. These 3 different states arise due to variation in the characteristic of particles of matter.
Now let us talk first about solid state. The matter in solid state have fixed size, shape and volume. Particles are closely, regularly and tightly packed. They can't move much, but they vibrate in fixed position. So they are rigid. Solid break by applying force, but it is difficult to change its shape. So they are rigid. They are incompressible. Solids have high density as compared to liquid and gases. They have some exceptions. Being solid, they don't follow the above characteristic. Example 1. Sponges. Being solid, they are compressible because they have minute holes in which air trapped. When we press it, air expel out, so we can compress it. Example 2. Rubber. Rubber changes shape under the force and regain same shape when force is removed. 3. Sugar and salt takes up volume of container. Still, they are considered as solid because the shape of each individual crystal remain fixed inside the container also. Now let us discuss about second state of matter, that is liquid state. Liquid state have defined volume but no defined shape. It will take the shape of container. Liquids are incompressible. If we compress water-filled balloon, it will break, but it cannot be compressed. 3. Liquids have lesser intramolecular force of attraction as compared to solid, but they have greater force of attraction as compared to gases. Liquid mein solid ke mukable kam force of attraction hota hai, par gas ke mukable zyada hota hai. Kyun? Kyunki liquid mein molecule jo hai, uske beech intracellular space solid ke mukable zyada hoti hai, aur gas mein to liquid se bhi zyada intramolecular space hoti hai. 4th, rate of diffusion of liquid is higher than solid but lower than gases. Diffusion ka jo rate hoga, gases sabse zyada faster diffuse honge. Liquid ko diffuse hone mein thoda time lagega aur solids jo honge wo bahut hi kam rate se diffuse honge. Number 5. Liquid can dissolve solid, liquid and gaseous substance. Example: oxygen gas can dissolve into the liquid which is used by aquatic animal to breathe. लिक्विड्स जो होते हैं वो सॉलिड, लिक्विड और गैसेस तीनों सब्सटेंस को अपने आप में घोल सकते हैं. उसका एग्जांपल है कि जो ऑक्सीजन गैस है वो पानी में डिसॉल्व हो जाता है और वही डिसॉल्व ऑक्सीजन को एक्वेटिक एनिमल जैसे कि मछली और सारे एक्वेटिक एनिमल ब्रीथ करने के लिए यूज करते हैं. तो दिस आर द प्रॉपर्टीज ऑफ लिक्विड स्टेट ऑफ मैटर. नाउ लेट अस टॉक अबाउट गैसियस स्टेट ऑफ मैटर. Number 1. Gases has neither a definite shape nor a definite volume. In this state, particles are far apart. They can freely move from one place to another place. But gases are compressible. They are diffusible. They have low density. They also have lower intracellular force of attraction. तो यहाँ पे गैसेस में ना ही डेफिनेट शेप है, ना ही उनका डेफिनेट वॉल्यूम होता है, और वो कंप्रेसिबल हो सकते हैं, वो बहुत ही ज़्यादा डिफ्यूजिबल भी होते हैं, उनकी डेंसिटी भी बहुत कम होती है क्योंकि बहुत ज़्यादा एरिया में बहुत ही कम मॉलिक्यूल होते हैं, मॉलिक्यूल के बीच में बहुत ज़्यादा इंट्रासेलुलर स्पेस होती है, तो उनके बीच में अट्रैक्शन भी बहुत ही कम होगा. हम बात करेंगे अबाउट CNG. CNG इज़ अ कंप्रेस्ड नेचुरल गैस. यहाँ पे हम नेचुरल गैस को कंप्रेस करके व्हीकल के टैंक में फील करते हैं. सो दिस आर द डिफरेंट प्रॉपर्टीज ऑफ गैसियस स्टेट ऑफ मैटर. लेट अस कंपेयर द प्रॉपर्टीज ऑफ सॉलिड, लिक्विड एंड गैसेस. नंबर 1. मास.
सॉलिड, लिक्विड और गैसेस तीनों में मास जो होगा वो डेफिनेट होगा। शेप, सॉलिड हैव डेफिनेट शेप। व्हाई? बिकॉज सॉलिड के अंदर मोलेक्यूल जो होंगे वो क्लोजली पैक्ड होंगे और इंट्रा मोलेक्यूलर फोर्स भी बहुत ज़्यादा होता है, तो उसका शेप डिफाइंड रहेगा। बट इन लिक्विड इट एक्वायर्स द शेप ऑफ कंटेनर। लिक्विड को जो भी कंटेनर में पोर करेंगे उसी का शेप वो ले लेगा। क्यों? क्योंकि उसमें मोलिक्यूल लेस क्लोजली पैक्ड होते हैं, लिक्विड के पास डिफाइंड शेप नहीं होता है। गैसेस ऑल्सो एक्वायर्ड द शेप ऑफ कंटेनर। अब गैसेस में मोलिक्यूल बहुत ही लूजली पैक्ड होते हैं, उसमें इंट्रा मोलिकुलर फोर्सेस नियरली निग्लिजिबल होते हैं, तो वो भी कंटेनर का शेप ही एक्वायर करेगा। जैसे कि एयर को बलून में भरा जाएगा तो बलून का शेप ले लेगा। नंबर 3, वॉल्यूम। सॉलिड हैव डेफिनेट वॉल्यूम, लिक्विड ऑल्सो हैव डेफिनेट वॉल्यूम, बट गैसेस डजेंट हैव। सॉलिड का वॉल्यूम डेफिनेट रहेगा, लिक्विड का वॉल्यूम डेफिनेट, चाहे वो शेप चेंज कर दे बट उसका वॉल्यूम जो होगा वो डिफाइंड रहेगा। में भरे 100 ml वाटर को अगर बीकर में ट्रांसफ़र करेंगे फिर भी उसका वॉल्यूम 100 ml ही रहेगा। वेयर एज गैस डजेंट हैव डेफिनेट वॉल्यूम, बलून में भरे हुए एयर को रिलीज़ करेंगे तो वो पूरे रूम का वॉल्यूम एक्वायर कर लेगा। परफ्यूम को स्प्रे करेंगे तो वो बॉटल से निकल के पूरे कमरे में फैल जाएगा, मतलब बॉटल के वॉल्यूम से वो पूरे रूम का वॉल्यूम एक्वायर कर लेगा। सो गैसेस का वॉल्यूम जो होगा डिफाइनाइट होगा। नंबर 4, कंप्रेसिबिलिटी। सॉलिड जो होंगे वो बहुत ही टाइटली एंड रेगुलरली पैक्ड है, तो उसे कंप्रेस करना चाहेंगे फिर भी वो कंप्रेसिबल नहीं हो सकते। लिक्विड जो होते हैं वो थोड़ी बहुत मात्रा में कंप्रेसिबल होते हैं बट वो भी ऑलमोस्ट निग्लिजिबल ही होते हैं, और गैसेस जो होते हैं उनमें पार्टिकल के बीच स्पेस बहुत ज़्यादा होता है, तो दे आर हाईली कंप्रेसिबल। नंबर 5, फ्लूइडिटी। सॉलिड्स आर नॉट कंसिडर्ड एज अ फ्लूइड बट लिक्विड एंड गैसेज आर कंसिडर एज अ फ्लूइड बिकॉज दे हैव लार्ज इंट्रा मोलिकुलर स्पेस सो दे कैन फ्लो। नंबर 6, रिजिडिटी। सॉलिड्स आर वेरी रिजिड, दे आर वेरी स्ट्रॉन्ग, लिक्विड्स आर लेस रिजिड एंड गैसेज आर नॉट एट ऑल रिजिड। नंबर 7, डिफ्यूजन। सॉलिड्स शोज स्लो रेट ऑफ डिफ्यूजन, लिक्विड diffuses at a faster rate than solid and gaseous have very faster rate of diffusion. Number 8, space between particle. In solid particle are closely packed, liquid particles are less closely packed, and in gases the particle are least closely packed, far apart. Number 9, intramolecular force. सॉलिड हैव स्ट्रॉन्गेस्ट इंट्रामोलिकुलर फोर्स, लिक्विड हैव वीकर इंट्रामोलिकुलर फोर्स देन सॉलिड, एंड गैसियस हैव निग्लिजिबल इंट्रामोलिकुलर फोर्स। इफ़ यू लाइक द वीडियो काइंडली हिट द लाइक बटन, शेयर इट विथ योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू माई यूट्यूब चैनल। थैंक यू।